रज़िया सुल्तान बनाम रज़ियतुद्दीन ऐलान करती हूँ कि हिंदुस्तान में कोई भी शख्स गरीब नहीं रहेगा। Cut it! अरे ये कौन है बूढ़ा चश्मे वाला? इसको धक्के मार के बाहर निकालो। टुटू, हाँ। ये मोटे मेरे गेस्ट हैं। अच्छा प्रेमा जी आपकी गेस्ट है। देखिए भाई साहब, अब आपको छींका है ना तो वो दबा के रखना प्लीज। हाँ ओके टेक करते हैं प्रेमा जी। हाँ स्टार्ट साउंड कैमरा एक्शन। हमारे इस दरबार आम में किसी भी शख्स के साथ नाइंसाफी नहीं होगी। कट इट। अरे प्रेमा जी आप मुझे इंसाफ दिलवाइए। आपके मेहमान नवाज को यहाँ से विदा कीजिए वरना मेरी ये फिल्म भी अधूरी रह जाएगी प्लीज। शर्मा जी आप घर जाकर रिलैक्स क्यों नहीं करते? माफ कीजिए, मैं मर जाऊंगा लेकिन अब नहीं छीकूंगा बस। नहीं छीकेंगे ना? सॉरी सर। हाँ प्लीज। प्रेमा जी टेक करते यस प्लीज मत छीकना। स्टार्ट साउंड कैमरा एक्शन। ना तो हमारे मुल्क में गरीबी होगी और ना ही नाइंसाफी होगी, क्योंकि इस मुल्क पर राज है तो राज है मलिकाए हिंदुस्तान रज़िया सुल्तान का। हाँ अरे प्रेमा जी को लग गया। पैकअप प्रेमा जी।